कोई अमीर घर की लड़की, नहीं लड़की होगी तो उसे घर वालों से पैसे मांगने पड़ेंगे। कोई अमीर घर की औरत हो जो मेरे प्यार में पागल हो जाए, मेरी सारी ईएमआई एक एक करके क्लियर करवा दे और 3-4 कमेटी और गिरवा दे मेरी अच्छी अच्छी अमाउंट की, बस लाइफ सेट हो जाएगी। बात तो सही है। लेकिन ये कैसे मिलेंगी अमीर घर की औरतें? उनके घर में झाड़ू पोछा करने जाना पड़ता होगा ना। पर झाड़ू पोछे के लिए आदमी थोड़ी होता है। एसी सर्विस करने जाया करूँगा, मैंने वीडियोस में देखा है ऐसी भी सेट होती हैं। यही करना पड़ेगा अब तो। लोगों ने गरीबी देखी, हम लोगों ने गरीबी देखी है।